Dear friends, brothers, sisters, and all the viewers, how are you? I hope all of you are in good health. Without wasting time, we start our chapter. देखिए हमारा जो चैप्टर है वोवल आई के ऊपर अभी चल रहा है और वोवल आई का साउंड हमने लास्ट क्लिप में आपको बताया था कि वोवल आई का जो साउंड होता है वो इस तरीके से नीचे आता है जिससे ये कोई चीज़ दब जाती है, ठीक है ना। PIN पिन, TIP टिप। वोवल आई का साउंड चेंज भी हो जाता है, उसका हमें आपको बताना है कि साउंड चेंज कैसे होता है और किस वजह से होता है। हमने लिखा है यहाँ पे ई का आई के साउंड को बदलना। देखिए जब हमारा कोई वर्ड आई से स्टार्ट हो और आई के बाद हमारा कॉन्सोनेंट हो और फिर ई हो, या कॉन्सोनेंट से स्टार्ट हो फिर आई हो फिर कॉन्सोनेंट हो फिर ई हो, तो हमारा वर्ड क्या होगा, या तो बड़ा आ हो जाएगा और बड़ा आ और ई दोनों उसमें साउंड आएंगे। पहले बड़ा आ का फिर छोटी ई का। कैसे आएगा देखें। ICE, आई से स्टार्ट है हमारा ये वर्ड आई, ठीक है। तो ICE क्या हो गया हमारा आइस। ये ICE आइस, ये पहले बड़ा आ फिर छोटी ई, ये आइस, ठीक है। ये हमारा साउंड हो जाएगा ई के आने की वजह से लास्ट में। अब हमने वर्ड शुरू करा कॉन्सोनेंट से, ठीक है। यहां पर कॉन्सोनेंट जैसे हम लिखे कॉन्सोनेंट, ये यानी कॉन्सोनेंट और उसके बाद हमारा हमने प्लस का निशान डाला यानी कि उसमें आई लग गया। जैसे यार डी के साथ आई आया, आई DICE, तो ICE आइस। अब ये डी में गया डाइस, डी को डा फिर इस डाइस, यानी कि बड़ा की मात्रा। इस तरीके से एन यानी कि ना, ICE आइस होता है, ना लगा तो नाइस। इस तरह एल ला नाइस यानी कि बढ़िया उम्दा, LICE यानी एल यानी कि ला लाइस, जैसे जूम हो जाते हैं लोग लाइस। RICE राइस, आर यानी कि रा, तो साउंड हमारा क्या हो गया राइस। पहले बड़ा आ फिर छोटी ई का साउंड आया। उसके बाद इस तरीके से हमने चेंज करा, हमने ये आर हटा के बी लगा दिया, बी यानी कि बा, BI यानी कि BIKE बाइक। साउंड चेंज क्यों हुआ, BI के बिक होना चाहिए ई के आने की वजह से लास्ट में बा इक हमने लिख के दिया हिंदी में। हिंदी में लिखने का मकसद इस वजह से ताकि साउंड आराम से समझ में आ जाए। कैसे पढ़ेंगे, चेंज कर करके बहुत सारे न्यू वर्ड्स बन जाएंगे। देखिए LI यानी कि ला, IKE लाइक, हमने की हटा के टी लगाया, L ला, IT लाइट, H यानी कि हा, DIDE हाइड, छिपना छुपाना हाइड। बच्चे कहते हैं ना हाइड एंड सीक, छिपन छुपाई, तो ये HID हाइड। साउंड चेंज क्यों हुआ ई के आने की वजह से। बार बार मैं आपको बता रहा हूँ साउंड चेंज क्यों हुआ इसका। इस तरीके से हमने यहाँ पे जो है जैसे रा लिखा RIDE, तो क्या हो गया हमारा राइड। क्या हो गया राइड। क्यों चेंज हुआ साउंड, क्योंकि ये आखिर में ई आ रहा है, आर से राइड हो गया। हमने एस लिखा सा, IDE, तो क्या हो गया हमारा ये साइड, यस साइड। इस तरीके से हम साउंड चेंज करने टी लगा दिया हमने, टा IDE टाइड, टाइड। अब जैसे हमने डी हटाया, ऐसे डी डा हटाया, लगा दिया एम यानी कि माँ, तो क्या हो गया हमारा ये टाइम, टाइम। इस तरीके से एल ला, हमने ये एम हटा के एन लगाया, तो क्या हो गया हमारा लाइन, यानी कि पहले बड़ा आ और फिर छोटी, ये साउंड हमारा होगा। हिंदी की मात्रा साथ में बताना है कैसे इसका साउंड हम करेंगे, कैसे हमारी आवाज इसमें आएगी, ठीक है। तो लाइन, जैसे कि लिखा पी तो पा हो गया, तो क्या हो गया ये पाइन। अभी हमने एस और एच लिखा, एस और एच क्या होता है हमारा शाह होता है, INE शाइन, शाइन। ये शाह होता है डंडा है इसमें, ये शाइन, ठीक है। अब जैसे कि पी है, अब हमने इसमें एस शुरू में लगा दिया, पी लगाया, तो ये हमारा क्या हो गया यस स्पाइन, आधा सही है, इस स्पाइन। इस तरीके से एस को इस पढ़ेंगे स्पाइन। जैसे कि हमने लिखा एस सा, MILE स्माइल, स्माइल। जैसे MILE खाली हम लिखा माइल हो गया, एस लगा इस हो गया स्माइल। वर्ड और बन जाएंगे जैसे डी डा, RIVE राइव, ड्राइव, TH था, RIVE राइव यानी कि रॉ IV राइव, थ्राइव। इस तरीके से हमने लिखा बी बा, RIBE दोबारा बा, तो क्या हो गया ये ब्राइब, रिश्वत, ब्राइब। इसके से हमने बी को हटा के डी लगा दिया, ये राइड था, बी लगा दिया ब्राइड, दुल्हन। इंग्लिश में एक लेटर आगे पीछे लगाने से मीनिंग चेंज हो जाते हैं। जब सेंटेंस हम सीखेंगे उसमें इंशाल्लाह सारी बातें आपके सामने आएंगी। इस तरह बहुत सारे वर्ड्स बन जाएंगे हमारे। कितने वर्ड बना सकते हैं, जैसे टी लिख दिया हमने टा, RIB ट्राइब,
हमारा मेन मकसद है साउंड क्लियर करना, साउंड समझाना। ये आई का सेकंड साउंड है। और यहाँ एग्जाम्पल के हमने लिखा भी समझाने के लिए, जैसे ये BIT बिट, बाइट, फिन, फाइन, हिड, हाइड, पिन, पाइन, किट, काइट, रिड, राइड, टिम, टाइम। आई थिंक ये आपके समझ में आ गया होगा साउंड। और हमारी कोशिश यही है कि शॉर्ट क्लिप में ज़्यादा से ज़्यादा बातें आपको, ज़्यादा से ज़्यादा नॉलेज आपको दी जाए। और हमारी वीडियो आपको कैसे लगी हमें कमेंट करें। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं करा है तो सब्सक्राइब करें, इसको आगे शेयर करें ताकि और लोगों को फ़ायदा हो। इसको लाइक करें एंड डोंट फॉरगेट टू प्रेस बेल आइकन। थैंक यू।